आज मौसम बाहर बहुत ख़राब है और ये मेरा फर्स्ट वीडियो है नाइट का। तो अभी ऑफिस से निकल रहा हूँ, लगभग बस 12 बज ही गए। मेरे साथ आकाश है, आ जाओ। क्या लोगे? बिस्किट? आज कुछ ज़्यादा ही डार्क है ना। पंचर वाला है तो बगल में भाई, लेकिन शायद अभी बंद होगा। अभी कहाँ खुला मिलेगा पंचर। ये वाला गटर से राइट। अबे तो हमें भी तो राइट ही लेना है। एक भाई का स्कूटी जो है पंचर हो गया है, तो रात को 12 बजे पंचर वाला मुश्किल है मिलना। ओ गॉड, आज से 12 बजे भी नोएडा में इतना ट्रैफिक है। ऑफिस से निकले लगभग 30 मिनट हो चुके हैं। आज शायद तूफान कुछ ज़्यादा ही तेज़ थी, इस वजह से और बहुत सी जगहों पर पेड़ वगैरह टूट भी पड़ गए। मैं कैमरे में कोई माइक नहीं लगाया अभी तक मैंने, बस ये डायरेक्टली वॉइस है। चेक करता हूँ आज कैसी वॉइस है। Always follow the traffic rules, but sometimes लाइक रात को कुछ ट्रैफिक होती नहीं है, जैसे कि अभी अगल बगल देख के सिग्नल तोड़ सकते हैं। और मैं सिर्फ रात में तोड़ता हूँ, वैसे सिग्नल तोड़ता नहीं। काफ़ी ठंडा हो गया बारिश के बाद। और जैसे बता रहा था, पेड़ बहुत से पेड़ गिरी पड़ी हैं, देखो साइड में। ओह गॉड, ओह माय गॉड। आगे भी गिरी पड़ी है, ऑल रोड आर ब्लॉक। ओह माय गॉड। इसी तरीके से शायद मेरा कैमरा बंद हो चुका हो बीच में, बट ऑफिस से आते में और काफ़ी पेड़ गिरी पड़ी है पूरे रास्ते में। हवा था, आंधी आई थी, जो भी कच्चे पेड़ से टहनियाँ
like my cycle, my bike is nice. Now I turn my bike left. मुझे लग रहा है बिजली वाकई में नहीं है नोएडा में। बिजली भले ना हो लेकिन ट्रैफिक जरूर मिलेगा रात को 1 बजे, जैसे अभी लॉजिक सिटी सेंटर। बाइक चलाने में, छोटी बाइक को लाइक जो मैं चला रहा हूँ। हाँ, सिटी के अंदर चला रहे हैं तो कोई दिक्कत नहीं। पहले मेट्रो जो था ये नोएडा सिटी के अंदर चलता, अब मेट्रो लाइन ये नोएडा 63 तक, 62 तक। होप एंड ऑफ दिस ईयर विल बी स्टार्टेड। जो लोग सफ़र करते हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा है, और सालों से सफ़र करते आ रहे हैं। बट फॉर मी पिछले 8 सालों से ये बाइक आती है। होप कुछ सेविंग कर लूँ ताकि मेरे भी सोचने से नेक्स्ट ईयर तक मुझे स्पोर्ट्स बाइक ले। चला थोड़ा सेविंग हो गया तो जरूर होगा। आपकी तो कोई चीज़ है ना, बड़े बुजुर्ग कहते हैं पहले सेविंग करो फिर खर्च करो, लेकिन आज की जनरेशन कहती है पहले खर्च करो, अगर बच जाए तो सेविंग करो। और कुछ लोग कहते हैं सेविंग, ये किस दुनिया का नाम है। दैट्स व्हाई एंड ऑफ द मंथ सैलरी आई और एंड ऑफ द मंथ मैं कहता हूँ 15 दिन में सैलरी खत्म। दोस्तों से मांगो, सबसे मांगो, वो मांगते रहो, फिर उसे अगले महीने चुकाने में ख़त्म कर दो। तो ये तो ट्रैफिक है और मैं सिग्नल तोड़ दिया। कांट लिफ्ट रात को, मैं वैसे अक्सर लिफ्ट दे देता हूँ, लेकिन रात को नोएडा, दिल्ली, गुड़गांव, फरीदाबाद से दिल्ली NCR लिफ्ट देना मतलब ऐसे खाली नहीं हो सकता है।
जानवर हो सकता है वो अच्छा आदमी हो, लेकिन ये भी हो सकता है ना आपने लिख दिया और आप बाइक गति से आप रोड पर चल रहे हैं। नाउ आई हैव टू टेक राइट, मैंने इंडिकेटर दे दिया और एक ये टर्न और ये सिग्नल। इतना क्राउड रहता है सुबह 6 बजे से लगभग रात को 10-11 बजे, पूरा क्राउड ही भरा रहता है। हैप्पी गो द सौर्या बहुत ही अच्छा और लग्जरी बैंक्वेट हॉल बनाया है, गामा ग्रुप है कोई। ओह माय गॉड, बहुत डार्क है, कुछ भी नहीं दिख रहा है, बस अंदाजे में चल रही है बाइक। It could be dangerous. कुछ जगह सोसाइटी में लाइट है, कुछ जगह नहीं है। व्हाट इज दिस? लेट्स चेक। कुछ जगह तो है, कुछ जगह